हे गाइस, बदलते मौसम में सर्दी ज़ुकाम जो हमें परेशान करते हैं उससे निजात पाने के लिए एक घरेलू नुस्खा है जो 2 मिनट में तैयार होता है। यहाँ पर मैंने अदरक को आग में भूनेंगे 2 मिनट के लिए और इसकी स्किन निकाल लेंगे इस तरह से चाकू से। फ्रेंड, लो फ्लेम पर इसे भूनना है। अब इसे घिस लेंगे। फ्रेंड्स, ये होम रेमेडीज़ आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और इसे आप देखते ही बनाना चाहेंगे। यहाँ पर एक छोटी चम्मच घी लेंगे। घी के थोड़ा मेल्ट होने पर इसमें घिसा हुआ अदरक डालेंगे। हाफ सेकंड इसे भूनेंगे घी में। यहाँ पर मैंने 50 ग्राम जैगरी ली है, गुड़, इसे घिस लिया है, इसे भी डाल देंगे और इसे लगातार चलाएंगे। इस समय गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रहेगा। 2 या 3 मिनट में ये तैयार हो जाता है। तो आप देख सकते हैं कि ये मेल्ट हो चुका है। इसे थोड़ा और हमें गाढ़ा बनाना है। फ्रेंड्स, ये खाने में बहुत ही यमी लगेगा और आपके बच्चे और बड़ों को भी ये अच्छा लगेगा। तो मैं इसे सर्व कर रही हूँ। फ्रेंड्स, रोज़ सुबह या शाम हाफ टी स्पून इसे बच्चे या बड़ों को दें, जिससे उनकी सर्दी ज़ुकाम छूमंतर हो जाएंगे। 1 या 2 दिन तक इसे लेने पर आपकी सर्दी ज़ुकाम बिल्कुल नहीं रहेगा। थैंक यू।